So there are basically two types of the financial market. The first one is the money market and second is the capital market. Money market is a market for short-term funds which deal in monetary assets whose period of maturity is up to 1 year. It is a market where low risk, unsecured and short-term debt instrument that are highly liquid are issued and actively traded every day over the telephone and through the internet. And you know very well the major participant in the money market, that is the Reserve Bank of India, commercial banks, non-banking financial company, state government, large corporate houses and mutual funds. There are various kinds of instrument used in the money market. So if the major participants of the money market, RBI, commercial banks, NBFC, SG and mutual fund wants to procure the fund from the money market for short-term period, so they will issue a different kinds of instrument which are as follows. The first money market instruments is treasury bill. Treasury bill is a short-term borrowing instrument which are issued by the government of India, and thereafter RBI issues it on the behalf of government of India. So generally treasury bill जो होती है वो government of India issue करती है, लेकिन बेसिकली इसे आर बी आई इशू करता है ऑन द बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. द मेन फीचर ऑफ द ट्रेजरी बिल, द फर्स्ट वन इज़ अ इट इज़ अ जीरो कूपन बॉन्ड्स. इट इज़ अ मैच्योरिटी पीरियड ऑफ लेस देन 1 ईयर. एंड यू नो वेरी वेल कि ट्रेजरी बिल इज़ अ जीरो कूपन बॉन्ड्स. एंड वाई इट इज़ कॉल्ड अ जीरो कूपन बॉन्ड, बिकॉज इट इज़ इशूड एट डिस्काउंट एंड रीपेड एट पार. For example, a treasury bill of face value of ₹1 lakh will be sold at ₹96,000, and at time of maturity the investor will get 1 lakh. Thus the 4,000 is interest received by him. So इसमें कोई interest rate पहले से decide नहीं होता है. Basically यहाँ पर जो investors को interest मिलता है वो interest होता है the difference between the issue price and the maturity price. It is a form of the promissory note, यानी treasury bill एक तरह का promissory note होता है. As well it is very highly liquid and have a negligible risk, यानी ये बहुत ही liquid होता है क्योंकि एक साल के अंदर इसका redemption period होता है. As well as इसमें risk काफ़ी कम होता है. It is available in denomination of 25,000 and its multiples. If any investor wants to invest in treasury bill, so he will invest the amounts in the denomination of ₹25,000. So it is the first instrument of the money market. Now we will discuss the second instrument of money market, that is a commercial paper. What is commercial paper? The commercial paper is issued by large credit worthy companies to raise short term fund at lower rates of interest than the market rate. Yani commercial paper issue kiya jata hai company ke through. Aur ye companies kaise hoti hain, jinki credit kafi achhi hoti hai market mein. Yani jinki market mein reputation bahut achhi hoti hai, jinki credit एबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है, और ये कॉमर्शियल पेपर इशू होते हैं शॉर्ट टर्म फंड्स के लिए. यानी मार्केट में इसे बड़ी बड़ी कंपनियां अपने क्रेडिट के बल पे मार्केट में इशू करती हैं पैसा जुटाने के लिए, और ये पैसे जो होते हैं शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए वो अरेंज करती है, और इस पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है इन्वेस्टर्स को वो जनरली मार्केट रेट से कम होता है. सो बेसिकली कुछ चीज़ें एकदम क्लियर है. कॉमर्शियल पेपर कौन इशू करता है? कॉमर्शियल पेपर इशूड बाई द लार्ज क्रेडिट वर्दी कंपनीज़. एंड किस फंड के लिए इशू होता है? फॉर द शॉर्ट टर्म फंड्स. एंड द रेट ऑफ रिटर्न ऑन द कॉमर्शियल पेपर इज़ वेरी लो एज कम्पेयर टू द मार्केट रेट. एंड द फर्स्ट फीचर ऑफ द कॉमर्शियल पेपर, द फर्स्ट वन इज़ इट इज़ एन अनसिक्योर्ड प्रॉमिसरी नोट. यानी इसके पीछे कोई सिक्योरिटी नहीं रखी जाती है. इट इज़ अ अनसिक्योर्ड प्रॉमिसरी नोट हैविंग ए मेच्योरिटी ऑफ 15 डेज टू 1 ईयर. इसकी मेच्योरिटी पीरियड जो होती है 15 दिन से लेकर 1 साल के लिए होती है. यानी कोई भी एक बड़ी कंपनीज कॉमर्शियल पेपर इशू कर सकती है 15 दिन कम से कम के लिए, 15 दिन के लिए उसे इशू करना पड़ सकता है कॉमर्शियल पेपर. द सेकेंड वन इज़ अ इट इज़ अ निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफरेबल बाय इंडोर्समेंट एंड डिलीवरी. कॉमर्शियल पेपर में एक खास बात होती है कि इसे हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं. यानी अगर एक बंदा इन्वेस्ट किया हुआ है तो ये पेपर्स को, इस कॉमर्शियल पेपर्स को ईजिली वो दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकता है. द थर्ड वन इज इट इज़ सोल्ड एट डिस्काउंट एंड रिडीमेबल पार. जनरली कॉमर्शियल पेपर भी एक तरह का जीरो कूपन बॉन्ड्स की तरह बिहेव करता है. सो इट इज़ अ सोल्ड एट डिस्काउंट एंड रिडीमेबल पार्ट.
It is an alternative to bank borrowing. The original purpose of commercial paper to what was to meet working capital needs of the company. जनरली जब बड़ी बड़ी कंपनीज को वर्किंग कैपिटल के लिए पैसा चाहिए होता है तो वो बैंक से लोन ना लेके, बैंक से बोरो ना करके, बल्कि वो कॉमर्शियल पेपर इशू कर देते हैं। और बेसिकली कॉमर्शियल पेपर के थ्रू कंपनीज अपनी वर्किंग कैपिटल को मैनेज करती हैं। द फिफ्थ वन इज़, इट इज़ यूज बाई कंपनी फॉर ब्रिज फाइनेंसिंग, अ मेथड ऑफ फाइनेंसिंग यूज बाई कंपनी बिफोर इशूइंग शेयर और डिबेंचर टू कवर द एक्सपेंस एसोसिएटेड विद द इशू ऑफ सच सिक्योरिटी, दैट इज अ फ्लोटेशन कॉस्ट, दैट इज ब्रोकरेज कमीशन, प्रिंटिंग आउट एप्लीकेशन एंड एडवर्टाइजिंग। यू नो, व्हेन अ कंपनी इशू अ शेयर और डिबेंचर, तो ही फेस इट फेस अ लॉट ऑफ अननेसेसरी एक्सपेंडिचर ऑन इशू ऑफ सिक्योरिटीज लाइक अ फ्लोटेशन कॉस्ट। यू नो वेरी वेल कि जब भी कोई कंपनीज अपने शेयर या डिबेंचर को इशू करती है मार्केट में फॉर लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए, तो उसे डिफरेंट काइंड्स ऑफ फ्लोटेशन कॉस्ट बियर करना पड़ता है, जैसे ब्रोकरेज देना पड़ा, कमीशन पे करना पड़ा, प्रिंटिंग ऑफ एप्लीकेशंस को के लिए खर्च हुआ, एडवर्टाइजमेंट के लिए खर्च हुआ। सो कंपनी इन सारे खर्चों को पे करने के लिए बेसिकली कॉमर्शियल पेपर का यूज़ करती है, यानी विद द हेल्प ऑफ कॉमर्शियल पेपर कंपनी यूज्ड इट फॉर ब्रिज फाइनेंसिंग। ब्रिज फाइनेंसिंग मीन्स इट इज़ अ सिचुएशन वेयर कंपनी इशूड्स कॉमर्शियल पेपर टू मीट द फ्लोटेशन कॉस्ट ऑन इशू ऑफ सिक्योरिटी ऑफ कंपनीज। सो कंपनी में जो ब्रिज फाइनेंसिंग का जो टर्म है वो आप एकदम क्लियर कर लीजिए। ब्रिज फाइनेंसिंग एक टेक्निक्स है जिसमें कंपनी क्या करती है, अपनी शेयर एंड डिबेंचर को इशू करते वक्त जो भी फ्लोटेशन कॉस्ट होती है, उस फ्लोटेशन कॉस्ट को बियर करने के लिए, उस फ्लोटेशन कॉस्ट को राइट ऑफ करने के लिए, मैनेज करने के लिए वो कॉमर्शियल पेपर को इशू करती है। और जनरली यू नो वेरी वेल कि कॉमर्शियल पेपर एक रेपुटेड कंपनीज के थ्रू इशू किया जा सकता है। द नेक्स्ट वन इज़ अ कॉल मनी, सो इट इज़ ऑल्सो अ टाइप, ऑल्सो ए वेरी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट फॉर द मनी मार्केट। कॉल मनी इज़ अ मेथड यूज बाई कॉमर्शियल बैंक टू बोरो फंड फ्रॉम ईच अदर इन ऑर्डर टू मेंटेन द कैश रिजर्व रेशियो। जनरली यू नो वेरी वेल कि एवरी बैंक्स को एक RBI की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन करना पड़ता है। सो जब कंपनी के पास मनी की डिमांड ज़्यादा आती है, यानी कि उसके डिपॉजिटर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा विड्रॉ करने लगते हैं, सो द बैंक्स के सामने एक चैलेंज होता है कि वह अपने डिपॉजिट्स की डिमांड को फुलफिल करें, एज वेल एज RBI की जो गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग कैश रिजर्व रेशियो भी उसे मेंटेन करना पड़ेगा। सो सिचुएशन में कंपनी कॉल मनी का यूज़ करती है। कॉल मनी के हेल्प से कंपनी क्या करती है, अदर बैंक से अदर नेशनलाइज्ड बैंक कह सकते हैं या शेड्यूल बैंक्स कह सकते हैं, उन बैंक्स की हेल्प से मनी रेज करती है विद द हेल्प ऑफ कॉल मनी। सो यू नो वेरी वेल कैश रिजर्व रेशियो इज़ अ मिनिमम बैलेंस ऑफ कैश टू बी मेंटेन बाय बैंक अकॉर्डिंग टू RBI गाइडलाइन। यानी बेसिकली अगर बैंक्स के पास ज़्यादा डिमांड आ जाए मनी की, यानी उसके जो डिपॉजिटर हैं वो अपना पैसा बैंक से लेने लगेंगे वापस, तो बैंक के पास कैश की समस्या आ जाएगी, यानी उसे उसका जो कैश रिजर्व रेशियो है कहीं ना कहीं इफेक्ट होगा। सो सिचुएशन में बैंक्स क्या करते हैं, अदर बैंक्स की हेल्प से अपना कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन रखते हैं। सो व्हाट इज़ द फीचर ऑफ द कॉल मनी, द फर्स्ट वन इज़ इट इज़ अ शॉर्ट टर्म फाइनेंस रीपेबल ऑन डिमांड। सेकेंड, मेच्योरिटी ऑफ कॉल मनी इज़ 1 day to 15 days, यानी कॉल मनी का जो मेच्योरिटी होता है वो देखिए कितना शॉर्ट टर्म पीरियड होता है, 1 दिन से लेकर 15 दिन तक। द इंटरेस्ट पेड ऑन कॉल मनी इज़ कॉल्ड द कॉल रेट, यानी जब किसी एक बैंक को अपना CRR मेंटेन करने के लिए दूसरे बैंक से शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए, वेरी शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए पैसा अरेंज करना पड़ता है, तो उसके लिए वो उसको भी कुछ चार्जेस पे करती है, उस चार्जेस को हम लोग कॉल रेट कहते हैं। द कॉल रेट इज़ हाईली फ्लक्चुएटिंग विच वेराइज फ्रॉम डे टू डे और इवन फ्रॉम आवर टू आवर। जनरली जो कॉल रेट होता है वो काफ़ी फ्लक्चुएट होता है, ये डिपेंड करता है उस पर्टिकुलर बैंक के पास कितनी डिमांड है कॉल मनी की और उसकी कितनी सप्लाई है कॉल मनी की। जैसे सपोज़ पंजाब नेशनल बैंक के डिपॉजिटर हाईली डिमांड कर रहे हैं अपने डिपॉजिट्स की, तो सिचुएशन में पंजाब नेशनल बैंक फेसिंग अ डिफ़िकल्टी टू मेंटेन द CRR। सो इन दिस सिचुएशन इट विल कॉन्टेक्ट टू नियर फिल कॉन्टेक्ट टू द देयर नियर बैंक्स टू मेंटेन द CRR। फॉर एग्जाम्पल इट इज़ अ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, तो PNB बैंक ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से कॉन्टेक्ट किया कि प्लीज़ प्रोवाइड मी अ सफिशेंट फंड टू मेंटेन द कैश रिजर्व रेशियो। तो यूनियन बैंक अपने
डिपॉजिट्स अपने कैश को एनालाइज करके, उसके डिमांड एंड सप्लाई को एनालाइज करके कॉल रेट डिसाइड करता है। ये कॉल रेट जो होता है डे वाइज डिसाइड भी हो सकता है और घंटे घंटे में भी डिसाइड होता है, डिपेंड करता है कि मार्केट की सिचुएशन क्या है। अगर मार्केट में डिपॉजिटर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा विड्रॉ करेंगे सो सिचुएशन में कॉल रेट ज़्यादा होगी, क्योंकि सबके सामने लगभग यही समस्या आएगी कि उनके पास एडिक्वेट कैश अवेलेबल नहीं हो। वहीं अगर मार्केट पे डिपॉजिटर की जो डिमांड है कैश की वो कम रहती है तो सिचुएशन में कॉल रेट जनरली मार्केट में लो चलता रहता है। इट इज़ देर इज़ एन इनवर्स रिलेशन बिटवीन कॉल रेट्स एंड रिटर्न ऑन अदर शॉर्ट टर्म मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट। इंक्रीज इन कॉल रेट्स मेक डिमांड फॉर कॉल मनी डिक्रीजेस एंड इंक्रीजेज द डिमांड फॉर द अदर शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट एज दे बिकम चीपर इन रिलेशन टू कॉल मनी। ये अगर हम बात करें कॉल रेट्स की और अदर शॉर्ट टर्म मनी मार्केट, जैसे कॉमर्शियल पेपर हो, ट्रेजरी बिल हो, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स हो, सो इनकी इन तरह के इंस्ट्रूमेंट पे मिलने वाले रिटर्न और कॉल मनी पे चार्ज किया जाने वाले कॉल रेट, दोनों के बीच में इन्वर्स रिलेशन होता है। यानी अदर सिक्योरिटीज़, ओके, जैसे अदर सिक्योरिटी मान लीजिए कॉमर्शियल पेपर है, ट्रेजरी बिल है और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स है, अगर इस पे रिटर्न मार्केट में ज़्यादा चल रहा होगा तो जाहिर सी बात है कॉल रेट की रेट जो होंगी वो कम होगी। क्यों? क्योंकि बिकॉज ऑफ जब रिटर्न इस पे ज़्यादा चलेगा तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कॉमर्शियल पेपर, ट्रेजरी बिल और सर्टिफिकेट डिपॉजिट में इन्वेस्ट करेंगे, ना कि पैसे को कॉल मनी के रूप में प्रोवाइड करेंगे। सो बेसिकली इफ़ यू फाइंड दैट दी रिलेशन बिटवीन द कॉल रेट्स एंड रिटर्न ऑन अदर काइंड ऑफ शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट, सो वी कैन फाइंड दैट देयर इज़ अ इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन द कॉल मनी कॉल रेट्स चार्ज ऑन द कॉल मनी एंड द रेट ऑफ रिटर्न ऑन द अदर काइंड ऑफ शॉर्ट टर्म मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट। सो नाउ द फोर्थ इंस्ट्रूमेंट ऑफ द मनी मार्केट इज सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट आर इशूड बाई कॉमर्शियल बैंक और डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन टू इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशन, कॉरपोरेशन एंड कंपनीज। यानी सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट जो होते हैं वो कंपनी कौन इशू करता है? कॉमर्शियल बैंक से इशू करती है और डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इशू करते हैं। किसको इशू कर सकते हैं? इंडिविजुअल्स को इशू कर सकते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन को इशू कर सकते हैं, किसी कॉरपोरेशन को और किसी कंपनीज को। और इसका सबसे पहला पार्ट होता है इट इज़ एन अनसिक्योर्ड निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट इन बियरर फॉर्म। ये इस सर्टिफाइड डिपॉजिट पे जब कंपनी इशू करती है फॉर्म शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए, फंड के लिए, तो ये इसके पीछे कोई सिक्योरिटी नहीं रखती है, एक तरह का निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट होता है। निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट मीन्स बिल्स ऑफ एक्सचेंज के फॉर्म में होता है एंड इट इज़ एन बियरर फॉर्म। बियरर फॉर्म का मतलब होता है हु इज़ द होल्डर ऑफ सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट, हु विल रिसीव द इंटरेस्ट, हु विल रिसीव द रेट ऑफ रिटर्न। ये बात याद रखिएगा, बियरर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये होता है कि जिसके पास वो सर्टिफिकेट डिपॉजिट के डॉक्यूमेंट्स होंगे उसी को उस सर्टिफिकेट डिपॉजिट्स में मिलने वाला रिटर्न प्रोवाइड किया जाएगा। द नेक्स्ट फीचर ऑफ सर्टिफिकेट इशूड इन पीरियड्स ऑफ टाइट लिक्विडिटी व्हेन द डिपॉजिट बाय इंडिविजुअल हाउसहोल्ड इज लेस बट द डिमांड फॉर क्रेडिट इज हाई, दिस इज हेल्प टू मोबिलाइज लार्ज अमाउंट ऑफ मनी इन द शॉर्ट टर्म पीरियड। देखिए सर्टिफिकेट डिपॉजिट का बेसिकली मतलब क्या होता है कि जनरली जब बैंक्स के पास काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज के डिपॉजिट होती हैं, सो ऑन द बेस ऑफ दिस डिपॉजिट कंपनीज डिपॉजिट को एज अ मॉर्गेज रख के उसके जो सर्टिफिकेट्स होते हैं उस सर्टिफिकेट के बेसिस पे मार्केट से लोन उठाती है शॉर्ट टर्म पीरियड्स के लिए। और ये जनरली तब काफ़ी प्रॉफिटेबल होता है जब कंपनी के या मार्केट में जो लिक्विड का रेट होता है बहुत ही टाइट होता है। लिक्विड मीन्स मार्केट में मनी सप्लाई काफ़ी कम हो जाती है लेकिन मनी की डिमांड काफ़ी हाई रहती है। यानी इंडिविजुअल्स एंड हाउस होल्ड की बात करें, जो सेवर्स हैं जिनके पास सेविंग्स होती है, जो कि बेसिकली मार्केट इकोनॉमी में इन्वेस्ट करते हैं और बिजनेस फर्म्स की नीड्स को फुलफिल करते हैं, सो अगर उनके पास लिक्विड की कमी आ जाती है तो जाहिर सी बात है हमारा जो क्रेडिट रेट है वो बढ़ेगा, क्योंकि मार्केट में तो मनी की डिमांड हमेशा रहती है। सो इन दिस सिचुएशन जनरली कॉमर्शियल बैंक इशूड द सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। और ये सर्टिफिकेट डिपॉजिट्स कंपनी क्या करती है? इंडिविजुअल को इशू कर सकती है, इंस्टीट्यूशन को यूज कर सकती है, कॉरपोरेशन एंड कंपनीज को इशू कर सकती है। एंड एज वेल एज सर्टिफिकेट डिपॉजिट की हेल्प से एवरी बैंक्स अरेंज अ लार्ज अमाउंट ऑफ मनी, बहुत ज़्यादा पैसा वो अरेंज कर सकती है इन शॉर्ट टर्म पीरियड। यानी इसमें कंपनी क्या करती है, जो डिपॉजिट्स होती है उस डिपॉजिट को मॉर्गेज रख के
मार्केट से लोन, मार्केट से मनी रेज करती थी. सो इन दिस सिचुएशन यू नो कि मार्केट में अगर सेवर्स के पास पैसा नहीं है तो जो बैंक्स हैं वो मार्केट से पैसा कैसे अरेंज कर सकते हैं, डिपॉजिट को मॉर्गेज रख के. द नेक्स्ट मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट इज कॉमर्शियल बिल. इट इज़ अ बिल्स ऑफ एक्सचेंज इशूड बाई बिजनेस फर्म टू मीट देयर वर्किंग कैपिटल नीड्स. यानी जनरली कॉमर्शियल बिल कौन इशू करता है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज यूज़ किया था बिजनेस फर्म टू मीट देयर वर्किंग कैपिटल नीड्स. जनरली कॉमर्शियल बिल वही बिल है जो आप क्लास 11th में बिल्स ऑफ एक्सचेंज में डिस्कस किया है. यू नो बिल्स ऑफ एक्सचेंज इन क्लास 11th, ड्रॉवर एंड ड्रॉवी. सो इट इज़ अ बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ रेजिंग अ शॉर्ट टर्म पीरियड ऑफ फाइनेंस. सो जनरली बिजनेस फर्म इशू अ कॉमर्शियल बिल टू मीट देयर वर्किंग कैपिटल नीड्स. सपोज अगर किसी बिजनेस फर्म को अलॉट्स ऑफ इन्वेंट्रीज की ज़रूरत है फॉर द प्रोडक्शन पर्पज और ही है इट हैज़ अ नो मनी और ये एक्सपेक्ट करती है वो कंपनी की, वो फर्म की, जब हम इससे प्रोडक्ट बना के मार्केट में बेचेंगे तो उसे जो पैसा मिलेगा हम उससे अपनी रॉ मटेरियल्स की प्राइस को पे ऑफ कर सकते हैं. सो सिचुएशन में फर्म क्या करती है, मार्केट से इन्वेंट्रीज को क्रेडिट पे परचेस कर लेती है, रॉ मटेरियल्स को क्रेडिट पे परचेस कर लेती है और प्रोडक्शन करती है और गुड्स सेल करती है और 2-3-4-5 महीने में जब उसका गुड्स सोल्ड हो जाता है, जब उसको कैश में पैसा मिल जाता है तो प्रॉफिट अपने पास रख के बाकी पैसा जो होती है जो कॉमर्शियल बिल के थ्रू उसने एज अ लोन लिया था फॉर शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए वो उस पैसे को रिटर्न कर देती है. सो बेसिकली कॉमर्शियल बिल इज जस्ट लाइक अ बिल्स ऑफ एक्सचेंज विच आर इशूड बाई द बिजनेस फर्म टू मीट देयर वर्किंग कैपिटल नीड्स. फर्स्ट फीचर ऑफ द कॉमर्शियल बिल्स, इट इज़ अ शॉर्ट टर्म सेल्फ लिक्विडेटिंग निगोशियबल इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर फाइनेंसिंग क्रेडिट सेल ऑफ द फर्म. यानी क्रेडिट परचेस कह लो या क्रेडिट सेल कह लो, दोनों ही चीज़ें हैं कि अगर कोई कंपनी क्रेडिट सेल करती है तो उसे कॉमर्शियल बिल मिलता है और अगर कोई कंपनी क्रेडिट परचेस करती है तो वो बिल्स पेबल यानी कि कॉमर्शियल बिल इशू करती है, एक्सेप्ट करती है. द नेक्स्ट वन इज नंबर टू, व्हेन गुड्स आर सोल्ड ऑन क्रेडिट डज सेलर ड्रॉज अ बिल्स ऑफ एक्सचेंज ऑन द बायर हु एक्सेप्ट इट. यानी यू नो वेरी वेल अगर कोई कंपनी या कोई फर्म गुड्स सोल्ड करता है क्रेडिट पे तो जो सेलर होता है इट मीन्स अ ड्रॉवर, वो एक बिल्स ऑफ एक्सचेंज ड्रॉप करता है बायर पे, जिसे हम लोग ड्रॉई बोलते हैं, जो उस बिल को एक्सेप्ट करता है. व्हेन ही एक्सेप्ट अ बिल इट बिकम्स अ मार्केटेबल इंस्ट्रूमेंट विच इज कॉल्ड अ ट्रेड बिल. व्हेन द सेलर प्रेजेंट इट इन टू बैंक फॉर डिस्काउंटिंग इट टू गेट फंड्स बिफोर द मेच्योरिटी ऑफ द बिल एंड द बैंक एक्सेप्टेड इट इज कॉल्ड कॉमर्शियल बिल. आई होप इट इज़ वेरी क्लियर. मैंने आपको शुरू में इंडिया था कॉमर्शियल बिल इज जस्ट लाइक अ बिल्स ऑफ एक्सचेंज, कि जब भी कोई क्रेडिट सेल होती है, क्रेडिट परचेज होती है तो परचेजर क्या करता है, बिल्स पेबल एक्सेप्ट करता है और सेलर जो होता है वो बिल्स रिसेबल ड्रॉन करता है. और जब सेलर के पास बिल्स रिसेबल आ जाता है तो उस बिल्स रिसेबल को वो चाहे तो मैच्योरिटी पीरियड के पहले ही बैंक्स में जाकर डिस्काउंट करा सकता है और फंड ले सकता है. और जैसे ही वो बिल बैंक में जाकर डिस्काउंट हो जाता है सो इट बिकम्स अ कॉमर्शियल बिल. सो विद द हेल्प ऑफ कॉमर्शियल बिल सेलर ऑफ द कंपनी टेक द फंड्स फ्रॉम द बैंक, टेक द फंड फ्रॉम द बैंक बिफोर द मैच्योरिटी. सो नाउ दे आर बेसिकली फाइव इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट ऑफ मनी मार्केट एंड जनरली दीज काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट ऑफ द मनी मार्केट हेल्प्स टू रेज अ शॉर्ट टर्म फंड्स फॉर द RBI, फॉर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, फॉर द कॉमर्शियल बैंक, फॉर द लार्ज क्रेडिट वर्थीज कंपनीज. सो बिफोर कंक्लूडिंग द इंस्ट्रूमेंट ऑफ मनी मार्केट लेट्स वी रिवाइज ईच एंड एवरी इंस्ट्रूमेंट इन शॉर्ट. द फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट ऑफ मनी मार्केट एज इज ट्रेजरी बिल. यू नो वेरी वेल द ट्रेजरी बिल इज ऑल्सो नोन एज द टी बिल इशूड बाई द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. फर्स्टली इट इज इशूड बाई द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एंड देयर आफ्टर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इशूड इन द मार्केट टू रेजिंग अ शॉर्ट टर्म फंड ऑन बिहाफ ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ट्रेजरी बिल इज जस्ट लाइक अ जीरो कूपन बॉन्ड्स बिकॉज इट इज इशूड एट डिस्काउंट एंड रिडीमेबल एट पार. इट्स मेच्योरिटी पीरियड इज लेस देन वन ईयर एंड इट इज अ इन द फॉर्म ऑफ प्रोमिसरी नोट्स एंड हैव अ हाईली लिक्विड एंड जीरो रिस्क एंड हैव अ एंड
hold a zero risk. It is available in the denomination of 25,000 and its multiples. The second one is a commercial paper. Commercial paper issued by the large creditworthy company to the short-term funds to raise the short-term funds at lower rates of interest than the market rate. Its maturity period from 15 days to 1 year. It is also issued at a discount and redeemable par. Generally, commercial paper issued by the company to meet a working capital needs of the firm, as well as commercial paper helps to use as a bridge financing, where company issued a commercial paper for meeting a flotation cost on the issue of the securities of the company. The third one is a call money. Generally, call money is a method used by the commercial banks to borrow fund from each other. It means one bank arranged a short-term fund from the another bank. So in this situation, needy banks issue a call money to maintain a cash reserve ratio, because cash reserve ratio is a minimum balance of cash to be maintained by bank according to the RBI guideline. Generally, call money are arranged from for 1 day to 15 days, and the interest paid on the call money is called call rate. Call rate is very highly fluctuating because it varies from day to day and even hour to hour. The important part of the call money is there's an inverse relationship between the call rates and return on other short-term money market instruments. The next fourth one is the certificate deposit. As I say, the certificate deposit issued by the commercial bank or the development financial institution to individual institution and corporation and companies. Generally, it is issued by the bank in the period of tight liquidity, when the deposit by individual and household is less. Any individual or household ki deposit kafi kam rehti hai, but the demand for credit is high. With the help of certificate deposit, commercial banks mobilize large amount of money in short term period. And at last, the commercial bill is a bills of exchange used by business firms to meet their working capital needs. Commercial banks is a just kind of bills of exchange which are drawn by the drawer on the goods sold on credit, and drawee accept the bill, and after that drawer discounts such kind of bill from the bank. Thereafter, the bills of exchange becomes a commercial bill, because with the help of bills of exchange, companies arrange the short-term funds on the basis of bills of exchange from the banks before the maturity period. So it is a five important money market instrument, that is a treasury bill, commercial paper, call money, certificate of deposits, and commercial bill. So now we will move to the second type of market, that is a capital market. You know very well, the capital market is a market for medium and long term funds. This market facilitates the institutional arrangement through which long-term fund, both debt and equity, are raised and invested. The capital market consists of development banks, commercial banks, and stock exchange. An ideal capital market is one where finance is available at reasonable cost. The process of economic development is facilitated by the existing of well-functioning capital market. Yani capital market ek aisa market hai jahan se companies, commercial banks, ya रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो मेजर पार्टिसिपेंट्स होते हैं कैपिटल मार्केट है, वो जनरली कंपनीज ही होती हैं. यानी बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो कैपिटल मार्केट के थ्रू लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए फंड रेज कर सकती हैं, लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए फंड अरेंज कर सकती हैं. कैपिटल मार्केट जो होता है वो दो तरह के सोर्स में या दो तरह के इंस्ट्रूमेंट में डील करता है. द फर्स्ट वन इज़ अ इक्विटी एंड सेकेंड इज़ अ डेप्ट. यू नो वेरी वेल कि जब कोई कंपनीज बड़े बड़े या लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए फंड अरेंज करती है, तो जनरली वो या तो मार्केट में शेयर इशू करती है या डिबेंचर इशू करती है. तो शेयर इज़ अ इक्विटी सोर्स ऑफ द फाइनेंस, वेयर इज अ डेप्ट इज़ अ बोरोड सोर्स ऑफ द फाइनेंस. तो दे आर बेसिकली इन द कैपिटल मार्केट, दे आर बेसिकली टू इंस्ट्रूमेंट यूज्ड
by the company to arrange a long-term fund that is a equity and second is a debt. As well as capital market is an ideal capital market where finance is available at reasonable cost. अगर हम ideal capital market की बात करें तो ideal capital market एक ऐसा capital market होता है जहाँ पर finance available हो long term period के लिए, optimum way में available हो, it means जहाँ पर debt भी fund available हो as well as borrowed equity fund भी available हो at a reasonable cost. Reasonable cost means कि जो debt fund हम available करें, जो arrange करें, उसका एक reasonable interest हमें pay करना पड़े companies को, as well as जो equity fund या preference share के through अगर हम fund raise कर रहे हैं तो उस पर जो हम interest pay करें generally, तो interest paid on the debt fund and dividend paid on the equity fund, it has a reasonable cost. Frankly, I can say कि प्रत्येक देश की ये जिम्मेदारी होती है कि उस देश का जो कैपिटल मार्केट है, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर देयर इकोनॉमी बिकॉज ऑफ यू नो वेरी वेल. अगर किसी नेशंस को लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट की बात करनी है, शॉर्ट टर्म्स की तो चलिए शॉर्ट टर्म नीड्स होती हैं जो हम फुलफिल भी कर लेते हैं, बट इफ़ यू आर टेकिंग अबाउट दी लॉन्ग टर्म ग्रोथ, सो कैपिटल मार्केट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ द फाइनेंस. बिकॉज ऑफ कैपिटल मार्केट के थ्रू कंपनीज अपने लॉन्ग टर्म नीड्स को फुलफिल कर सकती है, अपने कंपनीज को लॉन्ग टर्म वे में ग्रो कर सकती है. अगर कंपनी अपने फंड्स को फ्यूचर प्रोस्पेक्टस में नहीं देखती है, अपने ग्रो को फ्यूचर प्रोस्पेक्टस में नहीं देखती, तो कहीं ना कहीं उस कंपनी को अनसर्टेनिटी का फेस करने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं. और एक बेसिकली वी आर टॉकिंग अबाउट कि अगर कंपनी को फिक्स कैपिटल में इन्वेस्टमेंट करना है, विदाउट अ फिक्स कैपिटल, विदाउट अ मशीनरी, विदाउट अ प्लांट एंड मशीनरी, विदाउट अ लैंड एंड बिल्डिंग, कोई भी कंपनीज अपना प्रोडक्शन नहीं कर सकती है. और जब प्रोडक्शन ही नहीं होगा, जब उसके पास रिसोर्सेज नहीं होंगे, तो उनके पास लाखों रॉ मटेरियल्स हों, वर्किंग कैपिटल्स अवेलेबल हों, वो प्रोडक्शन कर ही नहीं सकते. सो बेसिकली देयर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट टू रेज अ लॉन्ग टर्म फंड थ्रू द कैपिटल मार्केट. सो दे आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ द कैपिटल मार्केट. आज हम लोग उस पर डिटेल पर नहीं जाएंगे. सो दे आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ द कैपिटल मार्केट. द फर्स्ट वन इज अ प्राइमरी मार्केट एंड सेकेंड इज अ सेकेंडरी मार्केट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिस्कस द बोथ द मार्केट इन शॉर्ट. द फर्स्ट वन इज अ प्राइमरी मार्केट. प्राइमरी मार्केट इज ऑल्सो नोन एज द न्यू इशू मार्केट, एज दिस मार्केट डील्स विद द न्यू सिक्योरिटी इशूड फॉर द फर्स्ट टाइम. यानी प्राइमरी मार्केट एक ऐसा मार्केट होता है कैपिटल मार्केट में जहाँ कंपनीज फर्स्ट टाइम के लिए अपनी न्यू शेयर्स और डिबेंचर को मार्केट में इशू करती है. जैसे सपोज कंपनी अभी इनकॉर्पोरेट हुई इन द ईयर 2020 एंड कंपनी ने फंड रेज करने के लिए मार्केट में शेयर और डिबेंचर को फर्स्ट टाइम मार्केट में इशू किया. सो वो किस मार्केट में इशू करेगी? इन द प्राइमरी मार्केट. यानी प्राइमरी मार्केट इज अ मार्केट वेयर कंपनी इशूड इट्स न्यू शेयर्स, न्यू डिबेंचर्स, दैट इज अ न्यू सिक्योरिटी फॉर द फर्स्ट टाइम. वेयर इज द सेकेंड टाइप ऑफ द कैपिटल मार्केट इज सेकेंडरी मार्केट. द सेकेंडरी मार्केट इज ऑल्सो नोन एज द स्टॉक एक्सचेंज और स्टॉक मार्केट. इन दिस मार्केट सिक्योरिटीज आर नॉट डायरेक्टली इशूड बाई द कंपनी टू द इन्वेस्टर, बट इट इज सोल्ड बाई एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर टू द अदर इन्वेस्टर. जनरली हम लोग स्टॉक एक्सचेंज को सेकेंडरी मार्केट की कैटेगरी में रखते हैं, या फिर आप ऐसे समझ लीजिए कि सेकेंडरी मार्केट इज ऑल्सो नोन एज द स्टॉक मार्केट और स्टॉक एक्सचेंज. सो जब कंपनी फर्स्ट टाइम, सपोज इट इज़ अ कंपनी, कंपनी ने फर्स्ट टाइम प्राइमरी मार्केट में शेयर इशू किया, तो प्राइमरी मार्केट में कोई इन्वेस्टर्स को मिला होगा, उस इन्वेस्टर्स ने कंपनी को पैसा दिया होगा, उस कंपनी का शेयर या सिक्योरिटी को परचेस कर लिया होगा. आफ्टर सम टाइम्स अगर इन्वेस्टर्स को पैसे की ज़रूरत है, जो प्राइमरी मार्केट में उस कंपनी का शेयर खरीदा था या कोई सिक्योरिटी खरीदा था, तो आफ्टर सम टाइम्स ही कैन सोल्ड द सिक्योरिटी इन द सेकेंडरी मार्केट. तो वो चाहे तो सेकेंडरी मार्केट में उस सिक्योरिटी को सेल कर सकता है और नया इन्वेस्टर्स यहाँ पे जनरेट होता है. यानी कि जनरली प्राइमरी मार्केट एक ऐसा मार्केट है जहाँ फर्स्ट टाइम न्यू सिक्योरिटी को इशू किया जाता है, और जहाँ पे भी इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, कंपनीज की सिक्योरिटी को परचेस करते हैं. आफ्टर सम टाइम इफ इन्वेस्टर, एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर वांट्स टू सेल दीज सिक्योरिटीज, सो ही कैन सेल द सिक्योरिटीज इन द सेकेंडरी मार्केट. यानी वो सेकेंडरी मार्केट में जाकर सिक्योरिटी को किसी और को सेल कर सकता है. यानी जनरली कंपनीज की जो फाइनेंस है उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता. कंपनी के पास फाइनेंस अवेलेबल रहता है,
ऐसा नहीं कि इन्वेस्टर जाएगा कंपनी से कहेगा मेरा पैसा लौटाओ, ऐसा नहीं होता। अगर वो 5 साल या 10 साल के लिए फंड दिया है कंपनी को, तो इसे इन्वेस्ट करने से पहले सोचना चाहिए था कि हम 5 साल तक वेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। जनरली अगर एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को 5 साल के पहले ही अगर फंड की ज़रूरत पड़ जाए बाई द वे इन चांस, तो वो सेकेंडरी मार्केट में जाकर उस कंपनी के शेयर को सेल कर सकता है और अपने फंड अपने लिए भी फंड अरेंज कर सकता है। तो फिर वो सिक्योरिटी जो होती है वो स्टॉक मार्केट में घूमती रहती है। सो इट इज़ अ इंट्रोडक्शन ऑफ द प्राइमरी मार्केट एंड द सेकेंडरी मार्केट। इन द नेक्स्ट वीडियो हम इसके डिटेल पॉइंट पे डिस्कस करेंगे द डिटेल डिस्क्रिप्शन अबाउट द प्राइमरी मार्केट एज वेल एज सेकेंडरी मार्केट। सो इन टूडेज वीडियो वी डिस्कस द 5 इंस्ट्रूमेंट ऑफ मनी मार्केट एज वेल एज वी डिस्कस द टाइप्स ऑफ द कैपिटल मार्केट। द फर्स्ट वन इज़ अ प्राइमरी मार्केट एंड सेकेंड वन इज अ सेकेंडरी मार्केट। सो बेसिकली फाइनेंशियल मार्केट डिवाइड इनटू टू कैटेगरीज, मनी मार्केट एंड कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट डील्स विद द इंस्ट्रूमेंट हैविंग अ मैच्योरिटी पीरियड ऑफ 1 ईयर एज वेल एज द कैपिटल मार्केट इज द मार्केट वेयर सिक्योरिटीज आर डील फॉर मोर देन 1 ईयर। सो कैपिटल मार्केट फर्दर क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरीज, दैट इज अ प्राइमरी मार्केट एंड सेकेंडरी मार्केट्स। So I hope today we clear all the doubts and all the topics very easily. Apart from this, if you have any kinds of doubt or suggestion regarding this video, please ask me in the online classes as well in the WhatsApp group. Aaj ke liye itna hi. Thank you. Thanks a lot.